हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। मिस्त्री भाई लोग, आप लोग भी अच्छे होंगे। हम लोग के पास एक होंडा का गैरेजिया गाड़ी आया है जिस सॉकर बनाने के लिए, और ये गाड़ी चल चुकी है हम लोग का 44,000 किलोमीटर। और 44,000 में ये हम लोग का पहला बार सॉकर खुल रहा है, फर्स्ट टाइम खुल रहा है। लेकिन इतना लेट से सॉकर नहीं खुलना चाहिए। सॉकर बनाने का जो सही तरीका तेल चेंज करने का, वो 20 से 22,000 किलोमीटर में तेल को चेंज करना चाहिए। तो चलिए हम लोग सॉकर खोलते हैं। और हम लोग का काम आप लोग को अच्छा लगे, लाइक कमेंट शेयर कीजिए। यूट्यूब में देख रहे तो ज्यादा से ज्यादा रिक्वेस्ट है भाई, आप लोग को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। तो देखिए हम लोग सॉकर में खोल रहे हैं। 27 नंबर नट है, हम लोग खोल रहे हैं। ला बाबू तेल निकालने। तो देखिए हम लोग नट खोल चुके हैं। ये रहा हम लोग का स्प्रिंग। स्प्रिंग में तेल आया नहीं, और हम लोग देखेंगे तेल इसका पूरा तेल खराब हो चुका है। देखिए, और तेल भी बहुत ही ज्यादा कम हो चुका है। देखिए, तो देखिए हम लोग दूसरा सॉकर खोल रहे हैं। तो देखिए, अरे माँ, ये सॉकर और भी ज्यादा खराब हो चुका है। देखिए, उसमें देखे थे ना आप, नट देखिए सही है, इसमें देखिए कादो हो चुका है। देखिए एकदम कादो हो चुका है। स्प्रिंग का हाल देखिए पूरा से खराब हो चुका है ये, और उसका तेल, और इसमें देखिए पूरा से ही ज्यादा खराब हो चुका है। एकदम काला कुछ कुछ पूरा एकदम खत्म हो चुका है तेल। सॉकर ऑयल पूरा खत्म हो चुका है। तो चलिए हम लोग इसको वॉश करते हैं। वॉश करने के बाद मिलते हैं नेक्स्ट। तो देखिए हम लोग अब साफ सुथरा कर चुके हैं, धुलाई कर चुके हैं, एकदम बढ़िया से वॉश हो चुका है। हम लोग तेल भी मंगा चुके हैं। अब इसमें कितना तेल लगता है वो हम आप लोग को बताने वाले हैं। हम लोग के पास ये पेट्रोल नापने का जुगाड़ है, वो तो हम लोग का पास था, खराब हो चुका है, टूट चुका है। तो देखिए इसमें है 175 ml, लेकिन इसमें सिर्फ लगेगा 80 से 100 ml हम लोग का। तो देखिए हम लोग इसमें 100 ml डाल चुके हैं। 100 ml से थोड़ा कम रखे हैं। तो देखिए अब हम लोग स्प्रिंग डाल रहे हैं, और जो हम लोग का नट है इसमें कोई वाशर वगैरह नहीं होता है। नट को लगाएंगे। तो देखिए एक ही डिब्बा में हो गया। हम लोग 2 डिब्बा मंगाए थे, लेकिन एक ही डिब्बा में हो चुका है हम लोग का। देखिए इसको अब हम लोग डालने वाले दूसरा सॉकर में। स्प्रिंग, दूसरा स्प्रिंग हम लोग डाल रहे हैं, उसका नट। तो देखिए हम लोग का दोनों सॉकर कंप्लीट हो चुका है, और घचाघच काम कर रहा है एकदम फटाफट। तो देखिए हम लोग का काम आप लोग को अच्छा लगे, लाइक कमेंट शेयर कीजिए। यूट्यूब में देख रहे तो ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, और फेसबुक में देख रहे तो फॉलो करें, और बेल आइकन को दबा के जाए, और घंटा जरूर दबाएं। और इस दबाने से क्या फायदा होगा कि जो भी हम नया वीडियो डालेंगे यूट्यूब में, सबसे पहले आप लोग के पास पहुंचेंगे।